देखिए बर्फ से क्या हाल होता है। नैनो निकल रही है, वाह टाटा की गाड़ी। अच्छा वेश कर आजा यार, वहां से देखते हैं। वाह एक्सीलेटर में दिए ज्यादा, एक्सीलेटर दिए हल्क। कैसा हो? वालेकुम अस्सलाम। वो ठीक अच्छे से। आज तुम यही जॉब स्टार्ट करो यहाँ पे ऐसा सब, तो करी जॉब वही स्टार्ट इधर। आराम आराम आराम। एक्सीलेटर कम थोड़ा सा झूठ मोड़, झूठ मोड़ चढ़ो थोड़ा पे। हल्का एक्सीलेटर। निकली निकली निकली, आय आय आय। हाँ एक एक्सीलेटर है कम। लवली लफी शरीफ क्या है? इरफान। इरफान फेसबुक पे चुका? हाँ क्या नाम, किस नाम से? असल में मेरा नाम है बिलाल। बिलाल को फॉलो करिएगा फेसबुक पे, बहुत अच्छा काम करते हैं यहाँ पे, लोगों की भी हेल्प कर रहे हैं। बिलाल जी लवली। आपकी गाड़ी कहाँ पे स्टक है? वो रहने दो उसको भी वहीं पे, मकर मैं यहीं से राहुलपुरा पुलवामा। ओहो पुलवामा में हुए। मेरी मौसी रहती है राहुलपुरा। क्या फिर से स्टक हो गई? ओ चलो, अब ये नहीं हिलेगी, अब ये क्रॉस में ही जाएगी गाड़ी। उसको टर्न करना पड़ा, अब ये क्रॉस में ही चलेगी। यहाँ पे एकदम क्रॉस से मत गए। एक्सीलेटर कम दिखाओ भाई, एक्सीलेटर कम दिखाओ। बहुत टाइम के बाद एंजॉय आ गई और एक नहीं चढ़ जाएगी, ये चढ़ जाएगी, नहीं चढ़ेगी। जा चलो एक्सीलेटर लो, कम कम कम। चली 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 चली, ड्राई ड्राई ड्राई। ओहो बहुत मेहनत की माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे बिलाल साहब ने 5-10 गाड़ियाँ निकाल ली हेल्प करने के लिए। चलो ओए बेचारा क्या कर रहा है वहाँ पे? ना सुनिए तुम चिट्टू। देखिए ट्रैफिक जाम कितना लंबा हो गया यहाँ पे। स्नो स्टॉर्म आया अचानक से आज फिर से श्रीनगर में। गुगा गुगा दू थोड़ा, दू थोड़ा आता ही दक सीधा दक दू थोड़ा। हाँ बस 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 बस। इधर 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 इधर। यहाँ पे बड़ा मुश्किल हो जाएगा, यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियों का ये हो रहा है। गुगा क्यों को स्टॉर्म आ भाई अच्छी। यहाँ पे अब धीरे धीरे ये गाड़ियाँ चलनी बहुत मुश्किल हो जाएंगी। अब ये टर्न करके वापस ही जा रहे हैं देखिए बिल्कुल। और ये हर किसी गाड़ी का ये हाल होने वाला है। ओह वापस कैसे जाएंगे? अब तो आधा जो बिट्टू रोड ही कैसे वापस।
ये कोत गाइस देखिए ये कहाँ जाने वाले हैं ये साहब जी ये साहब यार जनाब असल टाइम होता है ड्राम होता है बैठ गोप्रो लगे देखिए अपने आप ब्रेक्स हज मदद करत से जनाब से कर असल कम आज शीनस मज अमिस बिचार वन गस कोत ये बेजावी रॉन्ग साइड गसान अत मज टगर तमिस गलमत जनाब करो बिस्मिल्लाह ये हो गई और ये गाड़ी स्टक ये स्टक पे स्टक होती जा रही हैं गाड़ियां ये देखिए निकली निकली तो जुबैर उम्मीद थोड़ा आगे ऐसे तक छाता लेके जाना एक हाथ से दोनों हाथ निकाला बाहर सको जू थोड़ा थोड़ा इधर तक हाँ देखिए भाई करा से पकड़ कर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह इधर आए ओ लवली एगो मान सड़क में बांध यहाँ पे हालत बहुत खराब हो गई अब एक है पक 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 दो बिस्मिल्लाह भाई दोस्तों एक्सीलेटर में दे जहाल से करून ने गड लीवर को थोड़ा पास ने गड लीवर दोस्तों दीजिए बिल्कुल सेकंड गियर में लामा तार सेकंड गियर उसको थर्ड गियर भाई फिर मेरी कार इसको कौन चढ़ाएगा कोई नहीं हम करेंगे हेल्प टेंशन मत लो तुम आराम से आराम आराम इधर देखिए यहाँ से वो गाड़ी स्लिप होके कहाँ पहुंच गई ये तो नहीं चलने वाली अब हाँ अब बीच में देखिए बर्फ से क्या फिर दी खोजने वाले दी तू यार किसने किया कोत गैस ज्यादा से ज्यादा आगे जाएगी ज्यादा ज्यादा पीछे जाएगी आप डरने के बना दो चलो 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 हाँ, निकली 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 चलो उस साइड सोमो को जरूरत नहीं है बोले बोले ये चढ़ जाएगी ऑटो वाले देख कितना अच्छे से चल रहे जुबैर
थोड़ा न्यूज लाओ, हाँ लालटेन मिल नहीं रही है, लालटेन को हेल्प करेंगे देखो। हाँ सवाब का काम है। हाँ हम अल्लाह के लिए। हाँ वही तो, देखो ये गाड़ी भी